अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जैन एंड सिस्टर। मिडिल स्ट्रीट फूड पार्ट 3 में आ सको खुश आमदीद। गाइस, आज मैं विजिट किया निराला स्वीट्स एंड बेकर्स का, जहाँ का नाश्ता पूरे मुल्तान में मशहूर है। तो बस फिर हम भी कहाँ रुकने वाले थे, हम भी जा पहुँचे ब्रेकफास्ट करने। इनके ब्रेकफास्ट मेन्यू में निहारी, चने पाए और हलवा पूरी शामिल है। हम बहन भाइयों को पसंद है हलवा पूरी, तो हमने अपनी हलवा पूरी ऑर्डर की। और जब हमने हलवा पूरी का पहला बाइट लिया तो हमें अंदाजा हो गया कि इनका टेस्ट वाकई में शानदार है। और हलवा पूरी के साथ हम लस्सी न ऑर्डर करें, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो बस फिर देर किस बात की थी, हम लोगों ने अपनी लस्सी ऑर्डर कर दी। और जब हम तीनों ने लस्सी का पहला सिप लिया, इट्स टू यमी एंड क्रीमी। हम लोगों ने अपनी मील बहुत एंजॉय की। अगर आप भी एंजॉय करना चाहते हैं तो फॉलो कर लें हमारे चैनल को। थैंक यू फॉर वॉचिंग अस। फी अमानिल्लाह।